सबसे पहले अल्लाह को कौन देखेगा? सबसे पहले अल्लाह को जन्नती लोग देखेंगे। सुभान अल्लाह। सुनन इब्ने माजा में 187 नंबर हदीस है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि जब जन्नती जन्नत में दाखिल होंगे तो अल्लाह की तरफ से ऐलान होगा कि जन्नत वालों, अभी अल्लाह का एक और वादा पूरा होना बाकी है। जन्नती कहेंगे, क्या अल्लाह ने हमें जन्नत में दाखिल नहीं किया और जहन्नम से निजात नहीं दिलाई? इससे बड़ी नेमत और क्या हो सकती है? तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने आगे से तमाम पर्दे हटा देंगे। जब तमाम जन्नती अपने रब अल्लाह को देखेंगे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह की कसम, अल्लाह के दीदार से बढ़कर जन्नतियों के लिए कोई नेमत नहीं होगी। अल्लाह का दीदार जन्नत की सबसे बड़ी नेमत होगी। सही बुखारी में 4581 नंबर हदीस है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, तुम जन्नत में अल्लाह को ऐसे देखोगे जैसे 14वीं के चांद को देखते हो।